क्या हुआ? सर वो मेरे गुरुजी ने कहा है एग्जाम के पहले सूर्य नमस्कार करेगा तो अच्छे मार्क्स आएंगे। हो गया कुछ बाकी? सर एक लास्ट में ओ मामा कर ओम सूर्याय नमः। यस यस, क्या हुआ क्या हुआ? हाँ सर आंसर आ गया मुझे सर। आंसर आ गया? हाँ हाँ लिख दो, फटाक से लिख दो। हाँ बेटा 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 लिख दो। हाँ लिख दो। क्या हुआ? सर आंसर भूल गया सर। भूल गए क्या? हाँ सर।